أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. احنف بن قیس رحمۃ اللہ علیہ محدث ہیں اور فقیہ ہیں اور اللہ والے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور قرآن کی تلاوت کرتے کرتے ایک آیت پہ جا کر رک جاتے ہیں، اور وہ آیت ہے لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، ہم نے قرآن اتارا ہے اس میں تمہارا بھی ذکر ہے. احنف بن قیس رحمۃ اللہ علیہ تلاوت کرتے کرتے اس آیت پہ آ کے رک جاتے ہیں کہ اس میں میرا بھی ذکر ہے. اب قرآن کے اوراق میں، قرآن کے آئینے میں، قرآن کے آیات میں، قرآن کے الفاظ میں اپنی تصویر دیکھنا چاہتے ہیں، اپنا چہرہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میں کہاں کھڑا ہوں. تو قرآن کے اوراق پلٹتے ہیں، کچھ لوگ نظر آتے ہیں، اور قرآن جن کا چہرہ بتلا رہا ہے تصوراتی نہیں ہے، تصوراتی نہیں ہے. زمین پر ایسے لوگ گزرے ہیں، زمین پہ ایسے لوگ گزرے ہیں. قرآن تصوراتی خاکانی پیش کرتا، حقائق سچائی کے ساتھ زندگی بتلاتا ہے. تو کچھ لوگ نظر آئے قرآن کے آئینے میں، الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاذبین الغیظ والعافین عن الناس. کچھ ایمان والے ایسے ہیں جو ہر حال میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، غصہ پی لیتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں، احسان کر کے اس محسن حقیقی کے پیارے بن جاتے ہیں. ایمان والوں کی یہ صفات ہیں، اور زمین پر ایسے ایمان والے گزرے ہیں. قرآن ایسے نہیں بتا رہا کہ ہر حال میں خرچ کرتے ہیں، غصہ پی لیتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں، احسان کر کے اللہ کے پیارے ہو جاتے ہیں. اس پر ایک واقعہ ہے، علی ابن حسین حضرت حسین کے بیٹے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کسی عذر کی وجہ سے وضو کر رہے تھے، اور وضو کی خدمت ان کی باندھی ان کے ساتھ تھی. اس کے ہاتھ میں لوٹا تھا، اس کا لوٹا گرا پانی حضرت کے کپڑوں پہ، چہرے پہ پیشانی کے بل آئے. اس زمانے کی باندھیاں بھی قرآن جانتی تھی، اور یہ بھی جانتی تھی کہ ایمان والوں کی خوبیاں کیا ہیں. اس زمانے کی باندھیاں بھی جانتی تھی. فوراً جب حضرت کا غصہ دیکھا تو کہا والکاظمین الغیظ، ایمان والے اللہ کے پیارے تو غصہ پی لیا کرتے ہیں. تو چہرے کے بل ختم ہو گئے، چہرہ پر اطمینان آ گیا، باندھی تیز تھی. کہنے لگے والعافین عن الناس، اللہ کے نیک بندے تو معاف بھی کر دیا کرتے ہیں. تو فرمانے لگے جب میں نے تجھے معاف کیا، بہت ہی صاحب عقل تھی. کہنے لگے واللہ یحب المحسنین، واللہ یحب المحسنین، اللہ کے نیک بندے تو احسان کر کے اللہ کے پیارے بن جاتے ہیں. کہنے لگے جاؤ میں نے تجھے آزاد کیا. تو زمین پہ ایسے ایمان والے گزرے ہیں
احنب بن قیس اپنی تصویر دیکھنے نکلے تھے, کچھ لوگ قرآن کے اوراق میں نظر آئے, الذین ينفقون فی السراء والضراء والكاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ يحب المحسنین والذین اذا فعلوا فاحشہ او ظلموا انفسهم, ان ایمان والوں سے اگر کوئی غلطی ہو جائے, ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبهم, دیر نہیں کرتے اللہ سے معافی مانگنے میں. یہ جو ایمان والے ہیں, جو غصے کو پی لیا کرتے ہیں, جو معاف کر دیا کرتے ہیں, جو احسان کیا کرتے ہیں, ان ایمان والوں سے غلطی بھی ہو جاتی ہے, لیکن یہ غلطی ہوتی فوراً معافی مانگ لیتے ہیں. ولم یصروا علی ما فعلوا, اپنے کیے پہ اصرار نہیں کرتے, اپنے کیے پہ فخر نہیں کرتے, اپنے گناہوں پہ فخر نہیں کرتے. ان کے ہاں گناہ اسٹیٹس نہیں بنا کرتا, ان کے ہاں گناہ عزت کی چیز نہیں ہے. فوراً معافی مانگتے ہیں, اپنے گناہوں پہ اصرار نہیں کرتے. احنب بن قیس نے جب یہ ایمان والوں کا تذکرہ پڑھا اور ایمان والوں کی یہ تصویر دیکھی, زمین پر ایسے ایمان والے گزرے ہیں, تو شرمندہ ہوئے, نظریں جھکائیں, کہنے لگے اے اللہ تیرا ان کا تذکرہ تو برحق ہے, یہ لوگ تو یقیناً زمین پہ آئے اور چلے گئے, لیکن میری زندگی ان سے میل نہیں کھاتی, میری زندگی ان سے میل نہیں کھاتی, میں ان کی زندگی سے دور ہوں, میں تو اپنا ذکر تلاش کروں گا. کچھ لوگ اور نظر آئے, کچھ لوگ اور نظر آئے. والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ بِمِثْلِهَا. کچھ لوگ اور نظر آئے. وَالَّذِينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْإِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ, کبائر سے بچتے ہیں, بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں, غصہ ہوتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں, اللہ کے حکم کے سامنے سر خم تسلیم ہوتے ہیں, اپنے معاملے مشورے سے طے کرتے ہیں, نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں, اللہ کا دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں, کوئی زیادتی کرے تو یہ زیادتی نہیں کرتے, مناسب انداز میں صرف بدلہ ہی لیتے ہیں. احنب بن قیس نے جب یہ ایمان والوں کی تصویر دیکھی, پھر شرمندہ ہوئے, کہنے لگے اے اللہ یہ تصویر بھی برحق ہے, لیکن میری زندگی ان سے بھی مائل نہیں کھاتی. کچھ لوگ اور نظر آئے, اور آگ پلٹتے چلے گئے, مختلف زندگی کی تصاویر دیکھتے چلے گئے, کچھ لوگ اور نظر آئے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے رات کو پہلو بستروں سے الگ ہوتے ہیں, قیام میں نظر آتے ہیں, رکوع میں نظر آتے ہیں, سجدوں میں نظر آتے ہیں, اللہ کو پکارتے ہیں خوف کے ساتھ. اپنی زندگی دیکھتے ہیں تو ڈر لگتا ہے, رب کی رحمت دیکھتے ہیں تو امید بڑھ جاتی ہے, خوف اور امید کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہیں. احنب بن قیس نے کہا اللہ یہ ایمان والے بھی سچے ہیں, اور زمین پر ایسے لوگ بھی گزرے ہیں مسلمانوں کے, لیکن میری زندگی ان سے بھی میل نہیں کھاتی. کچھ اور لوگ نظر آئے. عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. کچھ لوگ اور ہیں, کچھ لوگ اور ہیں. عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, جن کی چال میں عاجزی ہے, جن میں عاجزی ہے, تکبر نہیں ہے, غرور نہیں ہے, بڑائی نہیں ہے, اپنے اوقات کو جانتے ہیں کہ کہاں سے پیدا ہوا ہے اور کس چیز سے پیدا ہوا ہے. ایک نوجوان, جوانی عروج پر تھی, پیسہ خوب تھا, رگوں میں خون تھا, ہڈیوں میں گودا تھا, ہٹو بچوں کی بات تھی, ہٹو بچوں کی فضا تھی. ایک بوڑھا آدمی سامنے سے نظر آیا, وہ غضبناک ہو گیا, پتہ نہیں کس کی سواری آ رہی ہے. کہا خوب پتہ ہے تم ہو کون. کہا مجھے جانتے نہیں ہو. کہا خوب جانتا ہوں, تمہاری ابتدا ایک گندے پانی سے ہوئی ہے اور تمہاری انتہا تم سڑے ہوئے سڑ جاؤ گے, اور تم نے اندر میں کچرا اٹھا کے رکھا ہوا ہے, سوئی چبھوئیں تو گند نکلتا ہے, خون نکلتا ہے,
कचरा निकलता है, तुम्हारी औकात को खूब जानता हूँ। लेकिन जब आदमी को नशा चढ़ जाता है ना, कभी ओहदे का चढ़ता है, कभी दौलत का चढ़ता है, कभी हुसन का चढ़ता है, कभी शोहरत का चढ़ता है, तो आदमी अपनी औकात भूल जाता है। वो भूल जाता है कोई ज़ात है जो उससे भी बड़ी ताकतवर ज़ात है, जिसके देने से ये सारा नक्शा इसकी ज़िंदगी में है। ज़रा हाँच खींच ले, दुनिया तमाशा देखे इसका। लेकिन दौलत का भी एक नशा है, ओहदे का भी अपनी एक ताकत है, शोहरत का भी अपना एक चमक दमक, उसका भी एक बीमारी है। हाँ, तो आदमी बसावकात अपनी औकात भूल जाता है। इबादुर रहमान कुछ लोग और हैं, यमशूना अलल अर्ज़ हौना, जिनकी चाल में आजजी है, बड़ाई नहीं है, तकब्बुर नहीं है। वइज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा, जब कोई नादान उनसे बहस करता है, उलझता है, तो समझदार है, उलझता नहीं है, बहस नहीं करता, किनारा कशी इख्तियार करता। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं तुमसे बहस करूं, मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि तुमसे मैं उलझूं, सलाम कहकर अलग हो जाता है। वल्लदीन यबीतून रब्बिहिम सुज्जदा व क़ियामा, रात क़ियाम में गुजरते हैं, सजदों में गुजरते हैं। लेकिन इस सजदे और बसावकात आदमी इबादत करके भी समझता है कि मैं बुजुर्ग बन गया हूँ। फरमाना ना, ये कहते हैं रब्बाना सरिफ़ अन्ना अदाब जहन्नम इन अदाब खाना, ए अल्लाह अपने जहन्नम के अदाब से बचा ले, बड़ा रसवा कौन है। खौफ ख़त्म नहीं हुआ, इबादत कबूल होती है तो खशियत बढ़ जाती है, इबादत कबूल होती है तो अल्लाह की मार्फत बढ़ती है ना, तो उससे खशियत बढ़ जाती है, खौफ खुदा बढ़ जाता है। वल्लदीन ला यदऊना मा अल्लाह इलाहन आखर, शिर्क नहीं करते, जिना नहीं करते, वला यक्तलून कतल नहक नहीं करते, वल्लदीन ला यशहदूना ज़ूर, गुनाहों के मजालिस में शरीक नहीं होते, गुनाहों के मजालिस में शरीक नहीं होते। वल्लदीन यकूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजना व ज़ुर्रियातना, और उन्हें फ़िक्र होती है कि अल्लाह मेरी औलाद को और मेरे घर वालों को भी अल्लाह वाला बना दे। औलाद की और बीवी बच्चों की दीनी तरबियत, दीनी तालीम और दीनी तरबियत घर के जिम्मेदार पे फर्ज है। अगर नहीं करता, बारगाह खुदाबंदी में कल मुजरिम बन के हाजिर होगा। बीवी बच्चों की, बाल बच्चों की दीनी तालीम और तरबियत फ़र्ज़ है। आलिम बनाना फ़र्ज़ नहीं है, दीनदार बनाना फ़र्ज़ है, दीनदार बनाना फ़र्ज़ है। दीनदारी का शऊर देना, दीनदारी की ज़िंदगी देना, ये माँ बाप पे फ़र्ज़ है। सिर्फ लिबास पहना देना, सिर्फ खाना खिला देना, सिर्फ उसको कपड़े मुहैया कर देना, सिर्फ रहाइश दे देना, यही औलाद का हक नहीं है। औलाद का ये हक है, औलाद का ये हक है कि उसे अल्लाह की मार्फत दे, उसे अपने नबी से वाबस्ता करे, उनके दिलों में नेकी का शौक पैदा करे, उस घर का माहौल ऐसा बनाए जिस घर में गुनाह करना मुश्किल हो जाए। ये घर के सरबराह का फरीजा है, ये अल्लाह के नेक बंदे कहने लगे रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन। और सच कह रहा हूँ, जो औलादें अल्लाह की बनती हैं वही औलादें माँ बाप की भी बनती हैं। हाँ, जो औलादें अल्लाह की बनती हैं वही औलादें माँ बाप की भी बनती हैं। उन्हीं एहसास होता है कि अल्लाह के बाद इस ज़मीन पर किसी का सबसे बड़ा हक है तो माँ बाप का। अल्लाह ताला ने कुरान में जहाँ अपना हक बताया, उसके फौरन बाद ही माँ बाप का हक बताया। वक़ा रब्बुका अल्ला ताबुदु इल्ला इय्या व बिलवालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ़ वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा। अपना हक बता एक जुमले में, और जब बात अम्मा अब्बा की आई सात जुमले कहे। वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक, झिड़कना नहीं, उनको तकलीफ़ न देना, कंधे झुका के रखना, खिदमत करना, यूं ख्याल रखना, बूढ़े हो जाएं तो उनकी सारी ज़बान पे तवानाई आ जाती है,
वो चाहते हैं हम बोलें कोई सुनने वाला हो, बर्दाश्त कम हो जाती है, बुढ़ापे में ख्याल रखना। फरमा ये सारी खिदमत भी कर ले तब भी माँ बाप की खिदमत का हक अदा नहीं हो सकता। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह से फरियाद कर, ऐ अल्लाह जैसे मेरे बचपन में इन्होंने मुझकी शफकत की तो इनके बुढ़ापे पर रहम फरमा दे। बहुत सारे गुनाह होते हैं, अल्लाह मियाँ उसकी सज़ा मुअख्खर कर देता है, लेकिन माँ बाप पर ज़्यादती और ज़ुल्म की सज़ा इस दुनिया में बहुत जल्दी आती। बहुत सारे गुनाह हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी सज़ा मुलतवी कर देते हैं, मुअख्खर कर देते हैं। माँ बाप का दिल दुखाना और माँ बाप को दुखी बनाना और माँ बाप के लिए तकलीफ़ का बायस बना, इसकी सज़ा इस दुनिया में बहुत जल्दी आती। कभी किसी ने नहीं देखा होगा माँ बाप पे जुल्म ढाने वाला इस दुनिया में खुशहाल ज़िंदगी गुजारता, कभी किसी ने नहीं देखा। तो मेरे अजीज़ों, औलाद पर माँ बाप का भी हक है, माँ बाप का भी औलाद का हक है, माँ बाप पर औलाद का भी हक है, औलाद पर भी माँ बाप का हक है। लेकिन ये मेरे घर की दहलीज से मेरे बच्चे सीखे ना, जब वो अपने मोहसिन हकीकों को पहचानेंगे तो फिर वालिद की शक्ल में जो मोहसिन है, वालदा की शक्ल में जो मोहसिन है, फिर उनके भी एहसान शनास बनेगा ना भाई। अब्दुल्ला इब्न उमर की खिदमत में एक नौजवान आया, कहने लगे मेरे अब्बा और अम्मा एक अरसे तक बिस्तरे पे पड़े रहे, खिलाया मैंने, पिलाया मैंने, पहनाया मैंने, बिस्तर की गंदगी भी मैंने उठाई, खाना भी मैं उन्हें बिस्तर पे मुहैया करता था। बाप का इंतकाल हो गया, माँ बाप की खिदमत मेरे सपुर्द है, पूछना ये माँ बाप की खिदमत का कदा कर दिया। अद अब्दुल्ला फरमाने लगे बेटे तू ये सब कुछ कर रहा है, जब तू छोटा था तेरी गंदगी तेरी माँ उठाती थी और तेरी रात की नींद का ख़राब होना उनकी नींदें उड़ जाया करती थी, तेरी बीमारी उनकी बीमारी हो जाया करती थी, तेरी तकलीफ़ उनकी तकलीफ़, तेरी परेशानी उनकी परेशानी, ज़िंदगी इससे गुजारी है। तुझे सीने से भी लगाते थे तेरी रात की सर्दियों में और सख्त सर्दियों में तेरी गंदगी साफ़ कर भी, तो इसे प्यार भी करते थे। तू भी ये कर रहा है, वो भी ये कर रहे हैं, लेकिन फ़र्क है, तू कहता है अल्लाह माँ को जल्दी उठा ले, वो कहते थे अल्लाह बेटे की उम्र को दराज कर दे। एक बाप ही ऐसा होता है जो ये चाहता है कि मेरी औलाद मुझसे भी आगे निकल जाए, और कोई नहीं दुनिया में। एक बाप ही का ये खुलूस होता है, या बाप या मुखलिस रूहानी वालिद उस्ताद, वो ये चाहता है कि मेरी औलाद मुझसे भी आगे निकल जाए, मेरी औलाद मुझसे भी आगे बढ़ जाए। लेकिन इस मोहसिन की पहचान तो मुझे घर के दहलीज पे देनी पड़ेगी ना, इसलिए माँ बाप का फरीजा है, माँ बाप का फरीजा है अपने औलाद की दीनी तरबियत, दीनी तालीम, ये फरीजा है। कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों कू अपने आप को भी और अपने घर वालों को आग से बचाओ। कभी ऐसा नहीं हुआ कि माँ बाप देख रहे हों और औलाद और उसकी बीवी बच्चे आग की तरफ जा रहे हों और इस बाप को कोई फिक्र ना हो। और कुरान इसलिए उतरा है, ना ना कुरान इसलिए नहीं उतरा, कुरान तो इसलिए उतरा है कि गुनाह हकीकत में आग है और मेरी औलाद उस आग की तरफ जा रही है और माँ बाप इस आग की तरफ अपने बच्चों को देखते हुए भी गाफिल बने होंगे। गुनाह आग है और मेरे बच्चे उस तरफ दौड़े चले जा रहे हैं, मेरे घर की दहलीज पे वो आग भड़क रही है, जिस माहौल में मेरे बच्चे जिंदगी गुजार रहे हैं वहां आग लगी है गुनाहों की। ये वो आग है जिससे आज मुसलमान माँ बाप गाफिल है कि औलाद इस आग की तरफ जा रही है और वो गफलत में पड़े। ये कुरान कह रहा है कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहन नासु वल हिजारा, उस आग से अपने बच्चों को बचाओ, अपनी औलाद को बचाओ, ये माँ बाप का फरीजा है, माँ बाप की जिम्मेदारी है। तो वो सआदतमंद मोमिन ईमान वाले कहने लगे रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन, अल्लाह मेरी औलाद को भी मेरे घर वालों को भी मेरी आंखों की ठंडक बना, उन्हें खाली मुत्तकीना बना, उन्हें मुत्तकियों का इमाम बना। सुभानअल्लाह। अहनब बिन कैस ने जब ये ईमान वालों की खूबियाँ देखी, हम अपनी ज़िंदगी देखें ना, हम भी ज़िंदगी इस आईने में अपने आप को देखते रहें कि ये ईमान वाले कैसे थे और हम कैसे, ये ईमान वाले कैसे थे और हम कैसे।
हनफ बिन कैस ने जब ये तस्वीर देखी बहुत शर्मिंदा हुए, कहने लगे ए अल्लाह ये तस्वीर भी सच्ची है, ज़मीन पे ऐसे ईमान वाले भी आए, लेकिन मेरी ज़िंदगी इनसे भी मेल नहीं खाती, मेरी ज़िंदगी इनसे भी नहीं मिलती, कुछ लोग और नज़र आए, और ये दूसरे रंग के लोग, कुछ और ही किस्म के लोग नज़र आए कुरान के औराक में। وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, कुछ लोग और भी हैं जब अल्लाह की बातें होती हैं, अकेले वहदानियत की बातें, उनके पेशाने पे बल आ जाते, अल्लाह के तस्करे अच्छे नहीं लगते। अहनब बिन कैस ने कहा अल्लाह तेरी पनाह, मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं, मेरा दूर दूर से भी इनसे कोई ताल्लुक नहीं, मेरा इनसे कोई ताल्लुक। कुछ लोग और नज़र आए, मा सलककुम फी सकर, قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين, क्यों पढ़े हो जहन्नम में, कहने लगे नमाज नहीं पढ़ते थे, ज़रूरतमंदों की ज़रूरत नहीं पूरी करते थे, और बेदीन लोगों के साथ बैठकर अहले दीन का मजाक उड़ाया करते थे। अहनब बिन कैस ने कहा अल्लाह तेरी पनाह, मेरा इनसे भी कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अपना जिक्र तलाश कर रहे हैं, अपना जिक्र तलाश कर रहे हैं। तो कुरान के आईने में तस्करे मौजूद हैं, हम भी कहीं नजर आएंगे, हम भी कुरान के आईने में नजर आएंगे ना, कुछ लोग ऐसे हैं ना, ओमिन नाथी मैं यश्तरी नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह, कुछ लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने अपने आप को अल्लाह के हाथ बेच दिया, अल्लाह की रजा की खातिर अपने आप को फरोख्त कर दी, ए अल्लाह बस तेरी रजा के लिए मेरा सब कुछ कुर्बान, कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ लोग और भी हैं। ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير نطمع النبي وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه, कुछ लोग ऐसे बिल्कुल किनारे पे अल्लाह की इबादत करते हैं, उनकी नज़रें मफादात पर होती हैं, उनकी नज़रें अगराज पर होती हैं, अगर इबादत करने से मफादात पूरे हो रहे हैं तो इस्लाम के बड़े अलमबरदार, बड़े दीनदार, और जहां अल्लाह की इताअत करने से मफादात खतरे में पड़ गए ऐसे पलटते हैं जैसा इनका इस्लाम से ताल्लुक ही नहीं, इनका इस्लाम मफादात के गिर्द घूमता है, इनका इस्लाम ख्वाहिशात के गिर्द घूमता है, इनका इस्लाम अगराज के गिर्द घूमता है, अगर मफादात पूरे हो रहे हैं उस इबादत और बंदगी से तो इस्लाम के बड़े दावेदार, और जहां अल्लाह की बंदगी से, अल्लाह के जिन हुक्मों से, अल्लाह के जिस फरमाबरदारी से इनके मफादात पे जद पड़ती है, ऐसी किनारा कशी इख्तियार करते हैं जैसे इसका तो इनका अल्लाह से ताल्लुक ही नहीं, जैसे इनका तो इस्लाम से ताल्लुक ही नहीं है। फरमाया खसरत दुनिया फिल आखिरा, बर्बाद है दुनिया भी आखिरत के लिहाज से, ऐसे लोग भी दुनिया में। तो कुरान तो आईना पेश करता है ना कि किस आईने में तुम कहाँ खड़े हो, लकद अनजल्ला इलैकुम किताबन फीह ज़िक्रुकुम, इसमें तुम्हारा भी जिक्र है, अत्ताइबून अत्ताइबून ईमान वालों का तस्करा है, तौबा करने वाले, आबिदून बंदगी करने वाले, असाइहून हामिदून हम करने वाले हैं शुक्र करने वाले, अस्साइहून रोज़े रखने वाले, अर्राकिऊन अस्साजिदून रुकू सजदे करने वाले, अलआमिरून बिलमारूफ अच्छाई की तरफ बुलाने वाले, वन्नाहून अनिल मुनकर बुराई से रोकने वाले, वलहाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह शादियाँ करते हैं, तिजारत करते हैं, ज़रात करते हैं, सनत करते हैं, फैक्ट्रियाँ चलाते हैं, मजदूरी करते हैं, ज़रात करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अल्लाह के हुक्मों का ख्याल रखते हैं, अल्लाह के हुक्मों का ख्याल रखते हैं, अत्ताइबून अलआबिदून अलहामिदून अस्साइहून अर्राकिऊन अस्साजिदून अलआमिरून बिलमारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर वलहाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह। अल्लाह कहते हैं वबशिरिल मोमिनीन, ऐसे ईमान वालों को तो खुशखबरियाँ सुनाओ, खुशखबरियाँ सुनाओ, ये तो कामयाब हैं, ये भी एक आईना है, हम कहाँ खड़े हैं, हम कहाँ खड़े हैं, कद अफलहल मोमिनून, हमारा भी जिक्र है ना कहीं, तो कहीं तो मिले जिक्र, किसी आईने में तो हम फिट हो जाएं, कद अफलहल मोमिन, ये हैं ईमान वाले जो कामयाब हो गए, अल्लदीनहुम फी सलातिहिम खाशिऊन, इनकी नमाज बहुत बढ़िया है, वल्लदीनहुम अनिल लग्वे मोरिदून,
इनका जिंदगी का ताल्लुक फजूलियात से नहीं होता। इनके पास जिंदगी का इतना वक्त नहीं है कि लहु लाब में खेल तमाशा में अपनी जिंदगी सरफ कर दे। वल्लदीन हुम अल्लाह वे मोरिदून, वल्लदीन हुम लिज़कात फाइदून, ज़कातों को देते हैं। वल्लदीन हुम लिफुरूज महाफिदून, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। वल्लदीन हुम लिअमानात वाहद इब्रा, बड़े अमानतदार हैं, अपने आहद की बड़ी पासदारी करते हैं। वल्लदीन हुम अला सलावात महाफिदून, अपनी नमाजों की बड़ी हिफाजत करते हैं। ये भी एक आईना है, ये भी कोई मुसलमान दुनिया में गुजरे हैं। अहनब बिन कैस रहमतुल्लाह अलैह अपना जिक्र तलाश कर रहे, करते करते एक आयत पर पहुंचे, एक आयत पर पहुंचे। व आखरून अतरफू बिदनूबिहिम खलतू अमलन सालिहा व आखर सैया असल्लाहु अन यतूब अलैह, व आखरून अतरफू बिदनूबिहिम खलतू अमलन सालिहा व आखर सैया, कुछ लोग ऐसे हैं गलती भी हो जाती है नेकी भी हो जाती है, गलती भी हो जाती है नेकी भी हो जाती है, अच्छाई भी हो जाती है बुराई भी हो जाती है, लेकिन एतराफ़ करते हैं कि मुझसे गलती हो गई। अहनब बिन कैस जब इस आईने पे पहुँचे तो कहने लगे, अल्लाह मुझे अपनी ज़िंदगी की तस्वीर मिल गई, मैं कलू बल वजदना, अल्लाह मैंने अपने आप को पा लिया, ये आईना है जिसमें मुझे अपनी तस्वीर नज़र आ गई। नेकी भी हो जाती है कभी गुनाह भी हो जाता है, लेकिन अपनी गलती का एतराफ़ करता हूँ कि गलत हो गया। अल्लाह करीम कहते हैं असल्लाहु अन यतूब अलैहिम, तो एतराफ़ और निदामत लेके आएगा, मैं अपनी रहमत लेके आऊँगा तुझे सब माफ़ कर दूँगा। तो कुरान तो आईना है, हम कहाँ खड़े हैं, हमारी ज़िंदगी कहाँ है। हर चीज़ एक हकीकत रखती है ना मेरे प्यारों। हुज़ूर अलैहि सलातु वसलाम की खिदमत में एक वफद आया, आपने पूछा कौन लोग हो, कहने लगे अल-मुमिनून, ईमान वाले। आपने फरमाया तुम्हारी किसी बात की कोई सच्चाई की कोई गवाही कि वाकई तुम ईमान वाले हो। कहने लगे यार रसूलुल्लाह हमारे पास 15 खसलतें ऐसी हैं जो हमारे ईमान पर गवाही देती हैं कि वाकई हम मुसलमान हैं और वाकई हम ईमान वाले हैं। 5 वो हैं जिन पर हमारा ईमान है, 5 वो हैं जो जिन पर हम अमल करते हैं, और 5 ऐसी अखलाकी खूबियाँ हैं जो हम ज़माने जाहिलियत के अंदर भी करते थे अब भी कर रहे हैं, अगर आपको अच्छी ना लगे तो हम छोड़ देंगे। 15 खूबियाँ हैं हमारे पास। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया बताओ ज़रा। वो कहने लगे 5 वो जिन पर हम ईमान रखते हैं, अन्नुमिन बिल्लाह व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर, अल्लाह की वहदानियत पर ईमान, मलाइका पर ईमान, किताबों पर ईमान, रसूलों पर ईमान, मरने के बाद की ज़िंदगी पर ईमान, ये 5 चीज़ें। कहा अच्छा वो जो 5 तुम अमल करते हो वो बताओ। कहने लगे 5 नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नक रसूलुल्लाह व नुकीमुस्सलाह व नूतीज़्ज़का व नसूम रमज़ान व नहुज्जल बैत इन इस्तताअना इलैही सबीला। ये 5 चीज़ें जब अमल करते हैं अल्लाह की वहदानियत की ज़बान से गवाही देते हैं, रसूल की रिसालत की गवाही देते हैं, नमाज़ों का अहतमाम करते हैं, रोज़े रखते हैं, ज़कात देते हैं, हज करने की इस्तेदात हो तो हज करते हैं, ये 5 चीज़ें। का वो 5 चीज़ें जो ज़माने जाहिलियत में थी आज भी कर रहे हैं, अगर आपको अच्छी लगे वरना छोड़ देंगे। फरमाया वो क्या, फरमाया अश्शुक्रु फिर रखा, अश्शुक्रु फिर रखा व सब्रु फिल बला वर्रिदा बिमुर्रिल कवा, वर्रिदा बिमुर्रिल कवा वस्सिद्कु वस्सिद्कु वस्सिबातु इंदल लिका ऐ इंदल हरब व तर्कु शमातत बिल आदा औ कमा काल। कहने लगे 5 चीज़ें जो ज़माने जाहिलियत में हमारे अखलाक थे आज भी हैं, क्या कि अल्लाह खुशहाली दे तो शुक्र करते, कोई आजमाइश आए तो सब्र करते हैं, तकदीर की कोई कड़वाहट आए, तकदीर का फैसला कोई कड़वा आए तो अल्लाह का फैसला समझ के अल्लाह के लिए राज़ी हो जाते, दुश्मन से मुठ भीड़ हो तो बुजदिली नहीं दिखाते, पीठ नहीं दिखाते,
हम ऐसे हैं कि दुश्मनों के नुकसान पर भी खुश नहीं होते, चे जाए कि अपनों के नुकसान पर खुश हों। ये अखलाक है हमारे पास। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अंतुम हुकमा फुकहा कि तुम अम्बिकुन तुम अम्बिया, तुम तो बड़े हकीम लोग हो, दीन की बड़े समझ रखने वाले हो, करीब था कि तुम तो नबी होते। वाकई तुम्हारे पास तो ईमान के अलावात हैं। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया पांच चीज़ों का मैं और इजाफा करता हूँ, 20 पूरी हो जाएंगी। पांच चीज़ों का इजाफा करता हूँ, 20 पूरी हो जाएगी। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया इतना ना जमा करना कि इस्तेमाल ही ना कर सको, इतना ना जमा करना कि तुम्हारे काम ही ना आए, जिंदगी चौकीदारी में गुजर जाए, इतना ना जमा करना। जमा करना मना नहीं है, अच्छा खाना मना नहीं, अच्छा पीना मना नहीं है, लेकिन ये भी कोई अकलमंदी नहीं है कि इतना जमा किया न दुनिया में फायदा उठाया न खरबों साल कैरियर के अंदर काम आया। तो किस लिए कमाया भैया? न खरबों साल के कैरियर में काम आया, न इस 60-70 साल की जिंदगी में काम आया, चौकीदारी करता करता चला गया। फरमा इतना ना इकट्ठा करना कि काम भी ना आए। दूसरी बात फरमाई, फरमाया इतना ना बनाना कि रह भी ना सको, इतना ना बनाना कि रह भी ना सको। फिर आप अलैहिस्सलाम फरमाने लगे तीसरी बात फरमाने लगे उस चीज में एक दूसरे से आगे ना बढ़ना जिसको तुम एक दिन छोड़ के जाने वाले हो। ये कोई मैदान मुकाबले का नहीं है, ये कोई मैदान एक दूसरे से आगे बढ़ने का नहीं है, जिसको कल वो भी छोड़ निकलेगा तुम भी छोड़ बैठो। उस चीज में एक दूसरे से मुसाबका ना करना, हमारा तो मुसाबके हैं ही इसमें, गाड़ी कोठी बंगला स्टेटस उफ, ऐसी नुमाइश का वबा है, ऐसी नुमाइश की वबा है जो किसी पल सुकून नहीं लेने देती। सिर्फ देखा देखी, क्या मर्द क्या औरत क्या बूढ़े क्या जवान, ऐसी वबा है। चादर छोटी है पांव ज्यादा फैलाए हुई है। आमदनी हमेशा एक जैसे नहीं होती मेरे अजीजो, दिन एक जैसे नहीं रहते। अकलमंद आदमी अपनी चादर के बकदर पांव फैलाता है बल्कि उससे भी थोड़ा सा सुकेड़ लेता है। आमदनी इख्तियार में नहीं, खर्च इख्तियार में है। खर्च को आजाद छोड़ दिया आमदनी रुक गई, रुसवा हो जाएगा, सूदी लेन देन में पड़ जाएगा, अल्लाह से ऐलान जंग के मुकाबले पे आ जाएगा। तो ये चीजें मुसाबके की नहीं है, उसने ये ब्रांड लिया तो हमने भी यही लेना है। एक दिन जोड़ा पहनती है 10 लाख का, एक दिन जोड़ा पहनती है 35 लाख का, एक दिन जोड़ा पहनती है 60 लाख का, ये क्या है? क्या उसको राहत पहुंचाने के लिए? सिर्फ नुमाइश। आसाइश जायज, आराइश जायज, जरूरत जायज, नुमाइश हराम। ये पैसा भी हराम का गया, अल्लाह भी नाराज हुआ। जरूरत है ठीक है कर सकते हो, आसाइश है अच्छी लगे कर सकते हो, आराइश है आराम मिलना कर सकते हो, लेकिन हमारी सारी जिंदगी तो गुजरी नुमाइश पे कि दूसरों को कैसे लग रहा है, दूसरों को कैसे लग रहा है, दूसरे कैसे क्या कहेंगे, और दूसरे क्या कहेंगे। एक ना नवाब साहब खूब शाहाना दावत की बच्चे की शादी पे, दुनिया कहीं तारीफ करेगी, अच्छा शौक होता है लोगों क्या कहते हैं, फिर खूब खाना खिलाया, खाना के बाद कुछ नकदी भी दे दी, मसलन 100 रुपए दे दिया उस जमाने में। फिर कोने पे अजनबी बन के बैठ गया, लोग क्या कहते हैं, रास्ते में बात करते हुए कहने लगे इतना बड़ा नवाब है 100 रुपए दिया 200 रुपए दे देता। लोग नहीं खुश, कितने खुदा बनाओगे भाई, सबको खुश रखना बहुत मुश्किल है, एक खुदाए हकीकी को राजी करना आसान, उस एक को खुश करना आसान है। बहुत सारे खुदाओं को राजी करने निकले तो परेशान रहोगे, एक रब को राजी करोगे सुकून से रहोगे। जिस गुलाम के बहुत सारे आका हो उसकी तो मुसीबत आ जाती है, किसकी मानो किसकी न मानो,
کس کو خوش کروں کس کو راضی کروں, ایک غلام ہے آقا بہت ہے, اور ایک یہ ہے کہ آقا ہی ایک ہے غلام بھی ایک ہے, اس کے لیے آسان ہے نا. جس نے دنیا میں اپنے بہت سارے خدا بنا رکھے ہیں اس کی زندگی عذاب سے کم نہیں ہے, اور جس نے ایک خدا کو راضی کرنے کی ٹھان لی ہے وہ سکون سے, وہ سکون سے ہے. تو یہ جو بیماری ہے نا, ایک دوسرے سے آگے, ایک دوسرے سے بڑھ کر نمائش, اس نے زندگی عذاب بنا رکھی. ایسا اسراف ہے, ایسا اسراف ہے. تو اللہ کے نبی فرمانے لگے بڑے اچھے لوگ ہو, تمہارے اندر واقعی ایمانی خوبیاں ہیں, لیکن میں چاہتا ہوں پانچ اور لے لو, تم اتنا نہ اکٹھا کرو کہ کام ہی نہ آئے, اتنا نہ بناؤ کہ رہ ہی نہ سکو, اور اس چیز میں ایک دوسرے سے نہ آگے بڑھو جسے کل وہ بھی چھوڑ جائے گا تم بھی چھوڑ جاؤ. کیا مردوں میں کیا عورتوں میں, سنار کے پاس جاتے ایسی جولری میرے گھر کی کسی روپی نہ بنی ہو, ایسی بنا کے دو, ایسا ہیرا دو جو میرے گھر میں سے کسی کے پاس نہ ہو, اس کے بھی مزے لگے ہوتے. وہ کہتے ہیں وہ تو تم سے اچھی والا لے کے گئی ہے, یہ کہتے ہیں اس سے مہنگا مجھے دے دو. ایسا برانڈ, ایسی چیزیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لگے اس چیز پہ نہ پڑو مقابلے, یہ مقابلے کا میدان نہیں ہے. فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ, ارے نیکیوں میں آگے بڑھ کے دکھاؤ نا جو کریئر میں کام آنے والا ہے. یہ ہے مسابقے کی جگہ, میدان ہے آگے بڑھو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں اللہ کے نبی کی صحبت سے روشن عقل ملا تھا, بیدار دل ملا تھا, صاف ستھری سمجھ بوجھ ملی تھی نبی کی صحبت سے, ایک دن کہنے لگے حضرت صدیق اکبر نیکیوں میں ہمیشہ ہی پہلے نمبر پر ہوتے ہیں, اب میں نے طے کیا کہ میں بھی ان سے آگے نکلوں گا. ایک دن ایسا ہو کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کون ہے جو اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنے والا ہے, آج ضرورت ہے اللہ کے دین کو تمہارے مال کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے میں خوشحالی میں بہتر تھا حضرت صدیق سے, آج میں چاہ آج پہنا نمبر ہوگا, میں اپنی ساری کمائی اور سارا سرمایہ اس کو دو حصوں میں کیا, آدھا سرمایہ حضور کی خدمت میں پیش کر دیا, سارے سرمایے میں سے آدھا لے کے آ گئے. اتنے میں حضرت صدیق آئے, کہا تم کیا لے کے آئے ہو؟ کہا یا رسول اللہ سارا ہی سمیٹ کے لے کے آیا ہوں اور گھر میں صرف اللہ کا نام چھوڑا ہے. ادور فرمانے لگے اس آدمی سے ہم آگے نہیں نکل سکتے, یہ مسابقہ ہوا کرتا تھا, یہاں جیت ہوا کرتی تھی. اور سچ کہہ رہا ہوں نیکیوں میں آگے بڑھو گے محبتیں بڑھیں گی, دنیا میں ایک دوسرے سے مسابقت بڑھے گی حسد بڑھے گا, کینہ بڑھے گا. سکے بھائی ہو نا, ایک دوسرے سے مسابقہ شروع ہو جائے حسد بڑھے گا کینہ بڑھے گا. نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو گے محبتیں بڑھیں گی پیار بڑھے گا, دنیا میں ایک دوسرے سے مسابقہ بڑھو گے کینہ بڑھے گا بغض بڑھے گا نفرت بڑھے گی حسد بڑھے گا, نیکیوں میں بڑھو گے محبتیں بڑھیں گی الفت بڑھے گی پیار بڑھے گا اتفاق بڑھے گا. بڑھ رہا ہے کیا بڑھ رہا ہے, کینہ بڑھ رہا ہے کیا بڑھ رہا ہے, حسد بڑھ رہا ہے کیا بڑھ رہا ہے, بغض بڑھ رہا ہے کیا بڑھ رہا ہے, جھگڑے بڑھ رہے ہیں اس لیے کہ ریس لگی ہوئی ہے دنیا پہ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تین چیزیں, پانچ چیزیں, تین چیزیں بتائیں, چوتھی چیز بتائی. فرمایا فتق اللہ الذی, اس ذات سے ڈرو کل جس کے پاس تمہاری پیشی ہے, جس کے پاس تمہاری کل حاضری ہے. اور آخری بات فرمائی, آخری بات فرمائی, فرمایا اس چیز کی رغبت رکھو جہاں تم نے ہمیشہ رہنا ہے. وہ کیا چیز ہے؟ جنت ہے, اس کی رغبت پیدا کرو. ایک نوجوان نے شاندار گھر بنایا, گھر بنانے کے بعد دنیا والوں سے کہا آؤ میرا گھر دیکھو. لوگ آتے گئے تعریف کرتے چلے گئے, کیا خوب گھر ہے ہر چیز ہی اچھی لگائی ہے. ایک بوڑھا سر کے بال سفید کمر جھکی ہوئی ہاتھ میں لاٹھی سیدھا اس نوجوان کی خدمت میں آیا اور اس کندھے پہ ہاتھ رکھا, کہا بیٹے تیرا گھر تو بہت ہی بڑھیا ہے ہر چیز ہی اچھی لگائی ہے لیکن اس میں دو خامیاں بھی ہیں, اب رگوں میں خون ہو ہڈیوں میں گودا ہو جیب میں پیسہ ہو تو بس اوقات بوڑھے باپ کی بات اچھی نہیں لگتی, بوڑھی ماں کی بات بیٹی کو اچھی نہیں لگتی,
नौजवान झुंझला कर कहने लगा, बड़ी मियाँ सारी दुनिया तारीफ कर रही है, आपको मेरे घर में कौन सी खामियां नज़र आ गई। बड़ी मियाँ तहम्मुल से फरमाने लगे, बेटे तेरे खैरख्वाही में कह रहा हूँ, इसमें दो खामियां हैं। तेज़ लहजे में कहा, बताइए कौन सी खामियां हैं। बड़ी मियाँ कहने लगे, बेटे दो खामियां ये हैं, न ये मकान पायदार है, न इसका मकीन पायदार, न ये घर हमेशा का है, न ये घर वाला हमेशा का। खुश नसीब था वो नौजवान, खुशकिस्मत था वो नौजवान, सीने में अभी तक दिल था, पत्थर नहीं हुआ था। खुश नसीब था वो नौजवान, सीने में अभी तक दिल था, पत्थर नहीं था। अब तो ये पत्थर होता है ना, प्यारों को कंधों पे रखता है, जनाजा उठाता है, कब्र में रख के आता है। मजाल है ये असर ले कि इस कब्र के मन मन मिट्टी के नीचे कल मैंने भी आना है। ये सीने का दिल, दिल कहाँ है? लुकमय हराम से, और इन आंखों के हराम देखने ने सीने का दिल दिल नहीं रहने दिया, पिघलता ही नहीं है, असर ही नहीं लेता। अलम यअनिल लदीना आमनु अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। एक आयत सुनी, डाका मारने निकले थे, हद फुज़ैल डाका मारने निकले थे, कंदब दीवार फलांगी, अंदर सहरी के वक्त एक बच्ची कुरान की तिलावत कर रही। क्या ईमान वालों, अभी वो वक्त नहीं आया कि तुम्हारे दिल अल्लाह के खौफ से डर जाएं, पिस जाएं? फौरन फजल फरमाने लगे, ऐसी दिल पे असर किया, ए अल्लाह वो वक्त आ गया, बला या रब्बना, बला या रब्बना, ऐसी तौबा की कि वलियों के सरताज बन गए। एक आयत ने जिंदगी बदल दी। दिल था ना, गलती हो रही थी, गुनाह हो रहा था, लेकिन कम से कम सीने का दिल तो था, अब तो पत्थर हो गया है। लुकमय हराम ने, इन आंखों के हराम देखने ने सीने का दिल दिल नहीं रहने दिया, पत्थर बना दिया। वो नौजवान इस लिहाज से खुश नसीब था कि पत्थर नहीं हुआ था। अभी उसकी आंखों से आंसू झलक पड़े, कहने लगे, बड़े मियाँ गलती हो गई, कोई ऐसा घर बताइए, मदद कीजिए ना, कोई ऐसा घर बताइए, घर भी पायदार, घर वाला भी पायदार। बड़ी मियाँ ने कहा, उसके नक्शे भी बेटे मेरे पास हैं, जहाँ घर भी पायदार है, घर वाला भी पायदार है। इन्नल मुत्तकीन फी मकामिन अमीन फी जन्नतिन व उयून यलबसून मिन सुंदुसिन व इस्तबरकिन मुतकाबिलीन कذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين। बेटे एक तस्वीर और भी है, ला يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة। बेटे एक नक्शा और भी है, فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى। बेटे ये है वो जिंदगी, जहाँ का हुसन पायदार, शबाब पायदार, जवानी पायदार, नेमतें पायदार, चेहरे की चमक पायदार, आंखों की खूबसूरती पायदार, बालों की चमक पायदार, हड्डियों का गूदा पायदार, रगों का खून पायदार, सबसे बढ़कर जिंदगी पायदार। ला यज़ूकून फ़ीहा अल-मौत इल्ला अल-मौत तलूला, जान जिंदगी, मौत को भी मौत आ जानी है, जिंदगी हमेशा की है। तो प्यारे नबी फरमाने लगे, पाँचवीं बात यह है, जहाँ तुमने हमेशा रहना है उसमें रगबत दिखाओ ना भाई, जहाँ तुमने हमेशा रहना उसकी रगबत दिखाओ ना। कोई अकलबंदी है? मैं गुलशन में रहता हूँ किराए पे, डिफेंस में मेरी अपनी कोठी बन रही हो, और किराएदार किसी वक्त भी मुझे फारिग कर सकता है, बताइए ना, नया कालीन कहाँ लगाऊंगा, जहाँ बन रहा है या उस घर में? नया फर्नीचर कहाँ लेके आऊँगा? नया एसी कहाँ लगाऊँगा? नया कलर कहाँ करूँगा? जहाँ मालिक मकान किसी वक्त भी निकाल सकता है, या जहाँ मेरा अपना घर बन रहा है? गुलशन में किराए पे रह रहा हूँ, डिफेंस में 4000 गज पे कोठी बन रही है, तैयारी पे है, नया एसी कहाँ लगेगा? नया फर्नीचर कहाँ आएगा? नई चीज़ें कहाँ आएंगी? अपने घर पे ना। अरे मेरे अजीज़ो, दुनिया तो मालिक के, दुनिया ने हमें यहाँ ट्रस्टी बना के रखा है, किसी वक्त भी यहाँ से शिफ्टिंग होनी है। الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون, तुमने वहाँ हमेशा रहना है, वहाँ से शिफ्टिंग नहीं होनी। लेकिन सब यहीं लगे, और जो जितना ज़्यादा लगा कहता बड़ा होशियार है, لا حول ولا قوة إلا بالله, जो जितना इसमें मशगूल है, क्या समझदार आदमी है, क्या इसकी किस्मत जागी है, कितना तेज़ है यार ये, कहाँ था और कहाँ पहुँच गया है, कितना ही होशियार है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, होशियार कौन होते और अकलमंद लोग कौन होते?
और दूरंदेश कौन होते हैं। मन ऐकस उन्नास वाहजम उन्नास, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे अक्सर हम जिक्रन लिल मौत अक्सर हम इस्तेदाद लिल मौत ज़हबू बिशरफ़ दुनिया व करामत आखिरा। अकलमंद और दूरंदेश वो हैं, दुनिया में ज़रूर रहते हैं लेकिन उस कैरियर का शौक रखते हैं, उसकी रगबत रखते हैं, उसकी तैयारी में लगे रहते हैं। ये अकलमंद लोग हैं, ये अकलमंद लोग हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे तुम्हारे अंदर वाकई ईमानी खूबियाँ हैं और वाकई तुम्हारे अंदर कमाल की सिफात हैं, लेकिन ये पांचवी चीज़ भी अपने अंदर पैदा करो कि जहाँ तुमने हमेशा रहना है उसकी रगबत पैदा करो, उसकी शौक पैदा करो। मन अहब्बल लिका अल्लाह अहब्बल लिकाहु, जो अल्लाह से मुलाकात का शौक़ रखता है अल्लाह भी उससे मुलाकात का शौक रखता है। तो मेरे अजीज़ों ये ज़िंदगी है असल में, लेकिन बहुत दूर निकल गए ना, बहुत दूर निकल गए, हम भी निकल गए, हमारे बच्चे उससे ज़्यादा दूर निकल रहे हैं। अल्लाह हिफाजत फरमाए, हमारी बच्चियाँ उससे ज़्यादा दूर हो गई। अजीब सा मंजर मुसलमानों के घरों का नज़र आता है, अम्मा भी निकलती है उस घर से, बेटी भी निकलती है, लगता ही नहीं कि दोनों एक घर से निकले, दोनों की ज़िंदगी में इतना फासला है। अब्बा भी निकलता है उस घर से, बेटा भी उस घर से निकलता है, दोनों की ज़िंदगियों में इतना फासला है कि लगता ही नहीं दोनों एक घर से निकले। हमने कमज़ोरी दिखाई, हमारे बच्चे उससे ज़्यादा कमज़ोर हो गए, हमारे बच्चे उससे ज़्यादा दूर हो गए। मेरे अजीज़ों ये बच्चों के साथ बड़ी ज़्यादती है, बड़ी नाइंसाफ़ी है, बड़ी कोताही है, बड़ा जुल्म है, बड़ी ज़्यादती हो गई। मेरे घर में अगर उनको दीन नहीं मिलेगा तो क्या ख्याल है कॉलेजों में मिलेगा, यूनिवर्सिटी में मिलेगा, इन कारोबारी इदारों में मिलेगा। अरे मियाँ उनको तो बाहर चाहिए, बाहर, उन्हें आपके बच्चे के करेक्टर किरदार से कोई ताल्लुक नहीं, उन्हें तो बाहर चाहिए बस। मजाले अपना बाहर ख़राब करे, आपका बच्चा नशा करे, आपका बच्चा कुछ पिए, वो कुछ नहीं कहेंगे, उन्हें तो बाहर चाहिए, वो कारोबारी है। ये सोच तो मुझे होना चाहिए, मेरा दिल का टुकड़ा है, मेरी औलाद है, मैं इसका खैर ख्वाह हूँ, मैं इसका खरबों साल का कैरियर बनाना चाहता हूँ। काफिर भी बच्चे को पालता है, हिंदू भी पालता है, सिख भी पालता है, लेकिन वो अंधे हैं कुफर की वजह से, शिर्क की वजह से वो अंधे हैं। वो अपने बच्चों की तालीम और तरबियत सिर्फ 60-70 साल को सामने रख के करते हैं। हम तो अंधे नहीं, अल्लाह ने तो हमें ईमान की रोशनी दी है, अल्लाह ने हमें तौहीद का नूर दिया है, हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी मिली हुई है। हमारे सामने तो खरबों साल का कैरियर है कि 60-70 साल एक छोटा सा मरहला है, जिंदगी उसके बाद है। तो बताइए ना मेरे बच्चे उस जिंदगी के लिए कहाँ खड़े, मेरी बच्चियां उस जिंदगी के लिहाज से कहाँ खड़ी हैं। क्यों ज्यादती करती हूँ मैं अपने बच्चों के साथ, क्यों जुल्म हो रहा है मैं अपने बच्चों के साथ कि 60-70 साल का तो मैंने बहुत कुछ कर लिया और खरबों साल के कैरियर के लिए क्या किया मैंने। कहते हैं अल्लाह बड़ा रहीम है, अल्लाह बड़ा रहीम है, इसमें कोई शक नहीं, अल्लाह बड़ा रहीम और मेहरबान है, लेकिन मेरे अजीजों उसी शख्स के लिए रहीम है ना जो तौबा कर ले, चाहे 80 साल का नाफरमान है तौबा कर लेगा माफ़ी मिल जाएगी, 80 साल का मुजरिम है सच्ची तौबा कर लेगा माफ़ी मिल जाएगा। 100 साल गुजर गए और 100 साल अल्लाह की नाफरमानी में गुजरी, निदामत के आंसू लेके आएगा माफ़ कर देगा, लेकिन सरकशी है, तौबा ही नहीं कर रहा, अपना रुख ही नहीं बदलना चाहता, तो खुद जाना चाहता है गंदगी में, अजाब में जाना चाहता है। तो मेरे अजीज़ो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये रमज़ान की मुबारक घड़ियाँ दी हैं, हमने अपने रमज़ान में ज़िंदगी का रुख बदलना है, फैसला करना है कि हम जिंदगी अल्लाह की फरमा बरदारी वाली गुजारेंगे। किसी की 60 साल गुजर गई है, किसी की 50 साल गुजर गई है, किसी की 40 साल गुजर गई है, किसी की 70 साल गुजर, कितनी रह गई मियाँ, चले जाना है। लेकिन बताइए जहां जाना है वहां के लिए क्या किया है। कुरान के 8 पारे तकरीबन, अगर कुरान को 3-4 हिस्सों में तकसीम करें ना, 8 पारे सिर्फ उसी जिंदगी का तस्करा करता है बस। कुरान के तकरीबन 8 पारे सिर्फ उसी कैरियर का तस्करा करता है बस, वो जिंदगी है। तो मेरे अजीजों औलाद के साथ भी ये खैरखाई है, औलाद के साथ भी ये हमदर्दी, कम अज़ कम हमारी अपनी ज़िंदगी। हम कहते हैं गलियाँ बहुत ख़राब हैं, बाजार बहुत ख़राब हैं, मुल्क हालात बहुत ख़राब हैं और हुक्मरान बहुत ख़राब हैं, माना सब कुछ ठीक है,
लेकिन क्या मैं अपने घर का जो मैं हुक्मरान हूँ वहाँ का माहौल मैंने ठीक कर लिया? क्या वहाँ मैं अपनी जिम्मेदारी सही अंजाम दे रहा हूँ? क्या उस पे जो मेरी फ़राइज़ और जिम्मेदारियाँ हैं उसका मैं हक अदा कर रहा हूँ? जब मैं नहीं करूँगा तो मेरे अजीज़ो फिर जिसके पास मेरे उमूर कौमी जिम्मेदारियाँ आएंगी वो मुझसे भी बदतर होगा। जो मेरी फरीजा है कहीं अल्लाह ने मुझे भी तो हुकूमत दी है ना, कहीं अल्लाह ने मुझे भी इख्तदार दिया है जहाँ मेरा इख्तियार चलता है, जहाँ मेरी बात मानी जाती है, जहाँ मेरी बात सुनी जाती है, वहाँ मैंने कितना अपनी जिम्मेदारी को पूरा किया है और कितना मैंने अपने नबी की बात का लिहाज रखा है, अपने कुरान की बात का लिहाज रखा है, अपने अल्लाह की बात का लिहाज रखा है। तो फरीजा है, ये जिम्मेदारी है। तो मेरे अजीज और रमज़ान की ये मुकद्दस घड़ियाँ ये इसलिए आई है कि हम अपना रुख बदलें, हम अपना रुख बदलें और अल्लाह से इन घड़ियों में मांगें और अल्लाह से तय करवाएं कि ए अल्लाह हमने अपनी ज़िंदगी अब आपकी रज़ा वाली गुजार दी, आपकी फरमरदारी के साथ जिएंगे और अपने बच्चों की और अपनी बच्चियों की और अपने घर की। देखो घर मुसलमान का ऐसा होता है जैसे मस्जिद होती है, मुसलमान का घर ऐसा होता है जैसा मस्जिद में अल्लाह की नाफरमानी मुश्किल होती है घर में भी मुश्किल होगी। ये मुसलमान का घर होता है, ये नहीं कि मुसलमान के घरों में अल्लाह के गुनाह पल रहे हों, अल्लाह की नाफरमानियाँ हो रही हों। बड़ी हिम्मत है मुसलमान की, अल्लाह की नाफरमानी देखता है और बेचैन नहीं होता। तो हम जो हमसे बन पाता है मेरे अजीज़ों वो तो हमारी जिम्मेदारी है और अपने बच्चों की, हमने बच्चियों की, अपने घरों की फ़िक्र करनी है। आप अलैहिस्सलाम से पूछेगा या रसूलल्लाह फितने से बचाओ की क्या सूरत है कि हम फितनों से बच जाएं? आपने तीन नसीहतें फरमाई, फरमाया अमलिक लिसानक, पहली चीज़ अपनी ज़बान को काबू में रखो, अपनी ज़बान पे काबू में रखो। दूसरी चीज़ वबकी अला खतियतिक, अपनी गलतियों पे रोते रहो, अपनी ख़ताओं पे माफ़ी मांगो, अपनी ख़ताओं पे रोते रहो। तीसरी चीज़ वलयसा बैत, तुम्हारे लिए तुम्हारा घर काफ़ी हो, यानी कम अज़ कम मेरा घर तो ऐसा हो जहाँ मेरा ईमान महफूज हो, जहाँ मेरे बच्चों की ज़िंदगियाँ महफूज हों, जहाँ मेरे बच्चों के अखलाकियात महफूज हों, जहाँ मेरे बच्चों की सीरत और करेक्टर महफूज हो, कम अज़ कम घर तो ऐसा हो। तो ये फैसला करना है मेरे अजीज़ों रमज़ान की इन घड़ियों में और अल्लाह से मांगना है, अल्लाह में हिम्मत दे, अल्लाह में हौसला दे, अल्लाह में इस्तकामत दे, अल्लाह में तौफीक दे, हम आपकी फरमाबरदारी की ज़िंदगी गुजारें। तो आखिरी रात है भाई, ताक रात आखिरी रात है और चंद घंटे रह गए, तीन चार घंटे। हमारी चाहत ही है कि आप ज़रूर अकेले नफल पढ़ें, अकेले अल्लाह से बातें करें, अकेले अल्लाह से दुआ करें, अकेले अल्लाह से मुनाजात करें और इंशाल्लाह फिर आप सहरी के लिए एक घंटा आधा घंटा पहले तशरीफ़ ले जाएं। लेकिन ये आखिरी रात है, फिर नहीं पता किसको नसीब होती है और कौन ज़िंदा रहता है और कौन बाकी रहता है, ठीक है ना। जो अपनी दिल की बातें हैं अपने अल्लाह से करें और अल्लाह से अल्लाह की मदद और नुसरत मांगें और हिम्मत करें दीन पर चलना और दीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारनी, अपने बच्चों को भी दीन का माहौल देना है, अपनी ज़िंदगी भी दीन के मुताबिक डालनी। मैं कसम खा के कहता हूँ जिन घरों से निकल दीन निकलता है उन घरों से सुकून भी निकलता है, सच कह रहा हूँ मैं। कल की जहन्नम नहीं, दुनिया जहन्नम हो जाती है। जिन घरों से दीन निकलता है उन घरों से रिश्तों की मोहब्बतें जाती हैं, उन घरों से सुकून जाता है। कोई आखिरत की खाली बात हो तो कहेंगे ठीक है देखी जाएगी, नहीं दुनिया। दीन रहमत है, जैसे सूरज की रोशनी रहमत है, चांद की रोशनी रहमत है, आसमान से बरसने वाली बारिश पानी रहमत है, इससे बड़ी रहमत अल्लाह का दीन है। जो सूरज से ज्यादा मेरी जिंदगी की जरूरत है, चांद से ज्यादा मेरी जिंदगी की जरूरत है, पानी से ज्यादा मेरी जिंदगी की जरूरत है, ये तो अल्लाह की रहमत है। कोई जहमत नहीं है, बोझ नहीं है, ये अल्लाह की रहमत है। हमें इस नेमत की, इस रहमत की कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला भाई हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। हम दुआ थोड़ी सी कर लेते हैं लेकिन हमारी गुजारिश होगी कि दुआ को मतलब ये नहीं समझे कि नशिस्त ख़त्म हो गई, रात ख़त्म हो गई, हाँ हाँ, बल्कि नशिस्त अभी बाकी है। आप इनफरादी बैठे हैं, रात बाकी है, इबादत की रात है, तो ज़रूर इनफरादी इबादत में फिर मशगूल भी हूँ।
दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية اللهم اجعل خير أمورنا آخرنا وخير أمرنا خواتمنا وخير أيامنا يوم نلقاك فيك اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت يا أرحم الراحمين ما شاء الله हमारे बुजुर्ग भाई जिस मोहब्बत से तशरीफ़ लाते हैं ऐ मौला इनके दिलों में दीन की तलब है दीन की मोहब्बत है तो इससे ताल्लुक़ है तभी तो आते हैं लेकिन मौला कमज़ोर हैं माशरे का सोसाइटी का माहौल का मुकाबला नहीं कर पाते शिकस्त खा जाते हैं हार बैठते हैं शैतान के मुकाबले में अल्लाह हमें मज़बूत ईमान नसीब फरमा सेहतमंद ईमान नसीब फरमा हर हाल में अपनी फरमाबरदारी अता फरमा हर हाल में दीन पे चलना आसान फरमा ऐ मौला करीम तेरी मदद ही से दीन पे चल सकते हैं आप अपना फ़ज़ल फरमा हम सब के लिए पूरे दीन पे चलना आसान फरमा ऐ मौला करीम मेरे भाई बुज़ुर्ग जिस मोहब्बत से और जिस प्यार से तेरे दीन की बातें सुनती हैं ऐ मौला यकीनन इनके दिलों में ईमान की रोशनी मौजूद है तो इससे ताल्लुक में मौजूद है दीन की मोहब्बत भी मौजूद है लेकिन मौला हम कमज़ोर लोग हैं ऐ मौला हमें सेहतमंद ईमान दे दे हमें ताकतवर ईमान दे दे और हमें हर हाल में अपनी फरमाबरदारी का जज्बा नसीब फरमा दे हमें नफ्स और शैतान के मुकाबले में अपनी मदद और नुसरत से कामयाबी नसीब फरमा ऐ मौला करीम हर हाल में ज़िंदगी के हर हिस्से में हमारे लिए अपने हुक्मों पे चलना आसान फरमा ऐ मौला करीम गमी खुशी बाजार फैक्ट्री कारखाना मामलात माशरत अखलाकियात ऐ मौला अपने नबी वाले अता फरमा दे अपने प्यारे हबीब वाले अता फरमा दे एक सच्चे मुसलमान वाले अता फरमा दे ऐ मौला करीम हमें ईमान में सच्चाई नसीब फरमा इस्लाम में सच्चाई नसीब फरमा ऐ मौला करीम हमें ईमान की सिफात नसीब फरमा हमें इस्लाम के आमाल नसीब फरमा ऐ मौला करीम अपने फ़ज़ल से हमारे बच्चों को भी दीन का शौक़ नसीब फरमा हमारी बच्चियों को भी नेकी का शौक़ नसीब फरमा हमारी औलादें हमारे लिए सदका जारिया न बना ऐ मौला ज़हमत न बना वबाल न बना पकड़ का बायस न बना ऐ मौला करीम जो उनकी तालीम व तरबियत में कसूर हुआ अब माफ़ फरमा दे ऐ मौला माफ़ फरमा दे ऐ मौला अपने फ़ज़ल से आइंदा अपने घरों में दीन ज़िंदा करने की हिम्मत नसीब फरमा अपने बच्चों की तालीम तरबियत ज़िंदगी के सही फ़ैसले करने की तौफीक अता फरमा या अरहमर राहिमीन रमज़ान में जो इबादतें हुई जो तौबा हुई ऐ अल्लाह इस पे इस्तेकामत नसीब फरमा ऐ मौला जो हमारे भाइयों ने और बुज़ुर्गों ने और इन नौजवानों ने जो अच्छे अच्छे इरादे किए और मुबारक नीयतें की और शानदार किस्म के अज़ाइम हैं दीन पे चलने के ऐ मौला इनकी नीयतों को कबूल फरमा इनके इरादों में बरकतें अता फरमा और इनके इन अज़ाइम में आसानियाँ पैदा फरमा ऐ मौला करीम बहुत सारे नौजवान माशाल्लाह इत्तेकाफ़ में बैठे हैं बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं और ज़िंदगियाँ बदलने के फ़ैसले और इरादे कर रहे हैं लेकिन मौला सोसाइटी माशरा माहौल ऐ मौला करीम बड़ा ही पुरफितन है इन बच्चों की हिफाजत फरमा इन नौजवानों की हिफाजत फरमा इनकी जवानियों की हिफाजत फरमा इनके शबाब की हिफाजत फरमा इनके ईमानों की हिफाजत फरमा ऐ मौला करीम अपने फ़ज़ल से इनकी ज़िंदगियों की हिफाजत फरमा इन्हें अपने माँ बाप के लिए इज़्ज़त का बायस बना राहत का बायस बना खुशियों का बायस बना ऐ मौला इन्हें मुसलमानों के लिए कीमती असासा बना ऐ मौला करीम इन्हें मुसलमानों के लिए कीमती असासा बना इन्हें अपने प्यारे वतन के लिए कीमती असासा बना ऐ मौला करीम इन्हें
हर किस्म के फितनों से महफूज फरमा, इन्हें बुरों से महफूज फरमा, बुराई से महफूज फरमा, शरीरों से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन, अपने फ़ज़ल से जितने हाजरीन तशरीफ़ फरमा हैं, सामईन सुन रहे हैं, अल्लाह सभी के जायज़ हाजात को पूरा फरमा। ऐ मौला करीम, तेरे हाँ ईमान के बाद सबसे बड़ी नेमत आफ़ियत है, अल्लाह हम सबको आफ़ियत की ज़िंदगी नसीब फरमा, सेहत में आफ़ियत नसीब फरमा, कारोबार में आफ़ियत नसीब फरमा, हमारे मालों में आफ़ियत नसीब फरमा, हमारे घरों में आफ़ियत नसीब फरमा, हमें औलादों में आफ़ियत नसीब फरमा, हमारी ज़िंदगी में आफ़ियत नसीब फरमा, हमारा ख़ात्मा भी आफ़ियत वाला फरमा। ऐ मौला करीम, हम सबको आफ़ियत वाली ज़िंदगी नसीब फरमा। या अरहमर राहिमीन, हम सब के हाल पर रहम फरमा, हमारे मुल्क पर रहम फरमा, इसे ज़ाहरी बातनी तरक्की अता फरमा, इसे हर किस्म के ख़तरात से और हर किस्म की दीन दुश्मनियों से, मुल्क दुश्मनियों से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन, अपने फ़ज़ल से दुनिया भर के मदलूम भाइयों की मदद और नुसरत फरमा। ऐ मौला करीम, हमें ईमानी इस्लामी रिश्ते में मजबूती का ज़रिया बना, हमें इस्लामी इस्लामी ईमानी वाहदत रिश्ते में मजबूती नसीब फरमा। हर किस्म के रंग, नस्ल, वतन, इलाके, सूबाइयत, लिसानियत, वतनीत के जितने बदबूदार हैदार नारे हैं, अहले इस्लाम को इन फितनों से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन, गज़ा और फ़लस्तीन की माँ बहन बेटियों की और वहाँ के मुसलमानों की मदद और नुसरत फरमा, दुश्मनों की तदबीरों को नाकाम फरमा, उनकी ताकत को बहम दस्ते गरीबान फरमा, मुसलमानों को यहूद नसारा और हुनूद की साजिशों से महफूज फरमा। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन वाला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।